अगर आप 1 मिनट में 20 लाख नेकियां नहीं कमाना चाहते तो इस वीडियो को बिल्कुल स्किप कर सकते हो। अगर कमाना चाहते हो तो एंड तक जरूर देख लेना। मैं आपको एक ऐसी दुआ बताने वाला हूँ जिसको अगर आपने 1 मरतबा पढ़ लिया तो आपको 20 लाख, अगर 2 मरतबा पढ़ लिया तो 40 लाख। जितना इसको पढ़ते रहेंगे इतना ही सवाब मिलता रहेगा। लेकिन 1 सेकंड, मैं आपको इतने काम की दुआ बता रहा हूँ तो आपको भी चाहिए कि कमेंट्स में सुभान अल्लाह लिख के इस वीडियो को शेयर कर दें। और अगर दिल चाहे तो मुझे फॉलो भी कर लेना। चलिए दोनों मिलकर पढ़ते हैं और 20 लाख नेकियां कमा लेते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु अहदन समदन लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। अगर आपने मेरे साथ ये दुआ पढ़ ली है तो मुबारक हो, आपने और मैंने 20 लाख नेकियां कमा ली। अब आपका दोस्त रह गया खाली तो उसको शेयर जरूर कर देना। अगर दिल चाहे तो मुझे फॉलो कर लेना, क्योंकि यहाँ पर काम की बातें और काम की दुआ मिलती रहती हैं।